कार चुराने वाले चोरों को आज उनकी गाड़ियों में कैद कर दिया जाएगा। ये देखें चोरी हुई कार कौन सी है। चोरी की कार जैसी लगती है, लेकिन इससे पहले कि आप इसे देखें, भी परीक्षा पास करना चाहता है, मैं उसे पास कर देता हूँ। लेकिन मेरा भी एक काम है, आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें सच्चे दोस्तों। और जाते समय कमेंट में सरस्वती माँ जरूर लिखें। और ये वास्तव में यह कार पापड़ थी